अस्सलाम वालेकुम। मैं तुसा मेज़बान जवाद हालत तुसा तक अपना फैमिली यूट्यूब चैनल से ये जवाद हालत ते अज तुसें दसां जनाब गंदम कट्टने ना देसी जुगाड़ ए तक्की सकने हो। है मशीन आई है इत्थै पेट्रोल पाने पे ए तुसें की पूरी मशीन अगू व्यू कराने मशीना ना पूरी मशीना ना ए तक्की सकने हो। ए मास्टर और मशीन स्टार्ट करने पे ते चौधरी एसन और चलासन मशीन ते तुसें व्यू कराने तो इन्हें मशीन अपनी गिंदी है अपनी फसल कटने वाले तक्की सकने हो। इस मशीन का फ़ायदा यह है कि जितने तकरीबन 5 बंदे एक दिहाड़ी जितनी कणक कपने ना इस मशीन है तकरीबन 2.5 to 3 घंटे जितनी कणक कपन जानी है। तो तक सकने कणक भी कितनी सफाई है। ये पीछे तकरीबन सारी कपी तो आए वो पलीट डी मकाई तो आया बनाइए रहनी है थोड़ी जी। जी जगह तुम नज़र रखनी पी है बराबर ये सारी कपी तो आया और पीछे बंदे बनने पे तक्की सकने जूम करी तुसें दस्या ये सारी इस मशीना कपी तो आया।